ये क्या नाम जी सीधे दिमाग में और क्या हो गरम कर ले जल्दी स्वामी जैसे के निकाले हमारे से बड़े से खड़े ओम विश्वानि जैसे के निकाले प्राशर बदन प्रणाशर काशी सदा नाम कसमे देवा है विसर्जन ओम यात्मजा बलिदाय शास्त्र प्रति समस्त देवा जैसे छायामी कंजस्त मुख्य कसमे देवा है विसर्जन ओम यह प्राण सोने में सिस्टम है कि इससे क्या जलाने से फायदा होगा ये कुछ नहीं लगे थे और ले आएंगे नमस्ते जी हमारे मिलना यदि देवा मित्रमाचना ओम सुमतिकन्नम भवहरणं वेदाशरणं गणेशं ओम संकष्ट ग्रंथस्य कपिनाश विनायक ब्रह्मकेतु भालचंद्र गजानन द्वार शैतान मंगल प्रसन्नाथ विद्यारंभ निवासे निवेश नरेंद्र संग्राम से महाकाय कोटि एक लोटे में पान रखो कोटि सरकारी सुविधा ओम हरि ओम गण नाम स्वा गणपति गंगावाम नाम स्वा नाम स्वा निधिगंगाम हे वसो अहम ज्ञान सिंहासन ओम सस्येन्द्र दस्ताकाल सेवेदा ओम अभिदेवता वासुदेवता सूर्यदेवता चंद्रदेवता देवता घी लगाओ इसमें वो लगाओ शांति विश्वदेवा शांति ब्रह्म शांति और आप करोगे अंगारे की हूँ विश्वदेवा शांति ब्रह्म शांति सर्वम शांति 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 सामा शांति विश्वानि देव से देश से मामा मनोजस्ता मंदिर विश्वदेवा से मैं बनता हूँ तो घी इसमें मिलाओ जरा सा आटे में घी में देवता वासुदेवता सूर्य देवता चंद्र देवता विश्वदेवा हिंदू देवता वर्ण देवता ओम शांति कृष्ण शांति पृथ्वी शांति राधे शांति रोधे शांति वनस्पति शांति विश्वदेवा शांति ब्रह्म शांति सर्व शांति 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 सामा शांति देव शांति भक्ति विश्वानि जैसे सुधारानी प्रार्थना भजन करना से ब्रह्म अनुष्ठान जैसे कृष्ण देवा से माध्यम काम स्थानाम प्रथम भक्तवायु कथा शांत कथा कल्याण कथा महाग्रांध लक्ष्मी नाम धर्म बाण के बाबी में गंगा में स्थान देवता ग्राम से देवन से देव्य नमूने से होंगे सब माली है यहाँ भी वहाँ भी करती वहाँ रखो वहाँ भी घर लगाऊंगा परमात्मा से बाहर हाँ आ रहा है भी 5 मिनट में आ रहा है बस हाँ नहीं बोल हमारा 5 मिनट में आ रहा है चलो भाई उसमें आग रख दिया आप ये और ना लगा बोला क्यों दिक्कत करो कॉर्पोरेट हानि को सबसे डरो जो हम करने
और सामान में बना वो जमा रहा है। अरे वो जो सामान बना वो खाली लगा दे भैया और सामान बस सामान हो और सामान हो बस तो होम कर दो तुम हो जाए बस अभी तो तुम्हारे वो बिना बना गोपाल जी भी से हाँ प्रधान जी बढ़िया ना हुए तो जबरदस्ती कोई है मेरा करूँगा जितने बजाएंगे उतने करूँगा काम चलवा रखा दूंगा काम तो सब बंद करा रखा दूंगा ऐसा ही कर रहे हो जैसे कि जब आओगे तो देख लेंगे आ जाओगे क्या तो क्या करोगे आ जाकर क्या करोगे आ गया अगर तो वैसे ही काम वाम परेशान हो पेट्रोल फूक तो पेट्रोल फूक मेरी वजह से बताऊंगा थोड़ी देर में सामान बताऊंगा तुम्हें मैं हाँ गोपाल जी तो रह गए पीछे ध्यान नहीं गोपाल जी रह गोपाल जी बाल गोपाल हैं वो हाथ दे गया ऐसे हाथ ही लिख कर दिया तो खाने की उड़ा दे और लगा दे इसको बहुत लगा इसको भी लगे गोपाल के भी नहीं लगा तिलक लगाओ जरा इसमें मिला दो जरा मिठा इसमें जरा सा लाइए इसमें जरा इसमें और मिला दीजिए इसमें जरा सा खा दें एक पीस रख दें इसको खाली रखी बच्चे मुझे यहाँ पे तिलक और तोड़ देना ना करो कोई तिलक से आएगा भी चलता है आज के रक्षाबंधन के वास्ते इतने दूर से चल के आया और यहाँ आया भी नहीं है कोई रह गया अच्छा अब लड़कियों तुम बांधो इनके सबको बांधो सबके राखी तो बांधनी है प्लेट ले लो एक प्लेट में मिठा रख लो प्लेट ले लो पूरा कर दो पूरा उसका बिट्टू का नाम बता देता बिट्टू का बनते बिट्टू का मेरे बन के थे कमजोर हो गया अंकित कमजोर हो गया खींच और जाएगा एक खींच और जाएगा तपस्या तपस्या दीदी हैं टप्पू है टप्पू अम्मा आ रही क्या
मैसेज जाने हम आ जाएंगे उसका दे देंगे। दीपक रखा होगा कहीं गोली का। ये मिल गया मुझे। पानी डाल देती हूँ। नहीं थाली रखी वो तो ढक्कन है डिब्बी का। अम्मा इधर आइयो, इधर आओ। तो बता और क्या। अंकित अम्मा के साथ फोटो खिंचवा। तीनों एक साथ आ जाओ। हो गया, खिंच गया। मेरा खींचो खिंच गया। मेरा खींचो भैया एक अकेले का। अकेले का तो खींचा तभी जब हंस रही थी। चलो अब राखी वाला खींचते हैं। कैमरा हमारा छोटा है, पास पास आया करो भैया, वरना एक ही दिखता है। या तो बांधने वाला है बांधने वाला। अरे जल्दी से ले जाओ। मामा जी अगले बस पहले पैसे आ रहे अब मुझे अरे मुझे तो भैया तो कर दूँ नहीं पहले मैं कर दूँगी कुछ तो करिएगा। गोपाल आफत मत कर पकड़ रखी है क्या राखी बांध ओ मामा जी राखी बांध नहीं बांधो एक राखी। घूमी जाओ मामा जी बस खटाई प्लेट में दिखाइए भैया बैठे। ले ले रुपए हाँ इतनी जल्दी लगेंगे नहीं मत हो गई, सबने बांध दी। भैया मैं बांध दूँ आपके। तो तुम संभालो ना कैमरा, उसमें कुछ करना नहीं। भैया इधर इधर रुक जाओ। भैया मैं बांध दूँ। हाँ भाई कांगा काट दे काम जरा काटो तभी आ रही सर समझ नहीं तो मुझे भी काट के बना देता वहाँ कोई बात नहीं। किसी का नाम याद ही नहीं आता था ना। देख कैसे मजाक बना रहे हैं देख अब क्या करें जब कार्तिक पास में रहेगा तो कार्तिक ही बुलाएगा वो। इसमें कह रहा कितना ये कौन है उनके बड़ों की बात नहीं यहाँ वो गोपाल यहाँ अभी मैं वीडियो बना लूं। पूजा बीच में हटो। इससे तो कुर्सी डाल लो और उसको बैठा लो ढंग से। अरे सिर तो हटा मिठाई की। हाँ वो लगा बोले ले सबके इसके 10 का ये दे ले दे सबके इसका सबको देखकर दीदी वो दीदी बोले सुन सबको अपना भैया मिठाई अगला दीदा एक ने दे भाई ये कैमरा डिस्टर्ब हो जाएगा। दो दो आगे मेरे को राखी तो बांधी नहीं कह रहा मेरे को राखी तो बांधी नहीं है ना।
देख बढ़िया लीजिए और देख इन्हें देख जल्दी चल काम नहीं दे देख काम भी हार दे नहीं नहीं हां दे मम्मी मिठाई खाओ मम्मी खानी खाली मिठाई आप ऐसे मिठाई फ्री में खिलाते हैं कोई और राखी तो करो मेरे को और कौन से देख ले उधर इन्हें दिलाता हूँ प्लेट में करके जगह वो खिलाओ सबको ना तो हाँ आ रहा 1 मिनट मैं यहीं पे दूँ दे दूँगा अभी जा थोड़ी रहा हूँ हाँ बिट्टू ना यार तो टूट भी नहीं था कैसा हो गया ये उठा लेते ये जमा रखा ना फ्रीज में बढ़िया कर मेरे मां सबका बांध दी तुमने हैं सबका बांध दी कहां बांधी है मैं किसी को नहीं बांधा बाबू डैडी को बांध बस अब वो मिठाई खाओ ना जरा ये बांधेगी ना इनकी रखी अंकित आजा भाई पूजा तू पकड़ इसको पूजा तू पकड़ मिनी देख खाने को बोल देने जगह पर लगा के ले पहले छोटे लाल कहां गया ऊपर जा रहे रह गया वीडियो चल रही है, फोटो थोड़ा खींचना है। ये पकड़ बस देखना है जहाँ पे ठीक रहेगा वहीं पकड़ना है हमने कुछ ना बढ़िया फोटो तो खींच रहा है तुमने फोटो तो वीडियो बन रही है क्या वीडियो बन रही है फोटो में बन गया टीवी पे रखा मुंह मीठा करे खाया कर देना रात में आज बच्चे जा आज राखी बांधो ऊपर उठाना पड़ेगा नहीं मिनी लाके दे बेटे खाने पीने को मेरे मिठाई हां अरे वाह तेरी मिठाई वेरी गुड बॉय गलते तो सुनाई नहीं आ रही रुक जा मोबाइल चली रही। बैग में पड़ा हाथ में कैसे बांध दिए? डायरी में मिल जाएगी वो क्या करता है एक रसोई में को लग जाओ डीजे थोड़ी हाँ अभी लग रहे हैं अभी टॉपिक कर दूं हाँ दे दे उसके हाथ में वो खोल लेता है अच्छा ले सांगे चल बनवा ये तो छोड़े किसने बांध दिया ये वाली ये कितना बांधे हुआ है ना पूजा ने कौन सी ये पत्ते वाली सुंदर लग रही है इसका क्लोजअप ले ले आजा पास से ले लेना इसकी वो तूने बांधी भी तो इसे पास से दिखा जूम कर राखी को कहाँ गया सांगे है कि नहीं अब इसके भी तो फोटो ले ले बांध दे अब उसको बांध वीडियो चल रही पूजा कुछ खाने दे दे तू बना ले इसको वीडियो को है खा ले पूजा मिठाई खा ले अगर किसका बना दूंगा अंदर जाता हूँ अंदर देखता हूँ तू मिठाई उठा दे हमारे फोटो खींचने जब लेते हैं चलो आज भी दियो चम्मच ना लाई चम्मच उठेगा क्या बिट्टू लाइट ही भाग गई लो अंदर साफ नहीं आ रहा चम्मच ला के देख रही है अरे इधर इधर रखो ना बाहर अंदर साफ नहीं आ रहा बाहर को थोड़ा ले हाँ अरे भैया बैठ जा इसलिए क्या जल्दी मुड़ा क्या था पूजा बीच में नहीं हट सकते नहीं करेगा खा लूंगा अच्छा मम्मी कब खाएगा? कहाँ देखती है डोरिया देखती है मम्मी इसको बांधने जाइए तो इसको तो रखो है ना मीठा का भी खाइए इधर ये रखा है खाएगा चलो
उधर का मुंह करा रहा है, कुर्सी भी घुमा देती तो उधर घुमा देते। मुंह को तो वो कर लिया उन्होंने। इधर से करना ना, तो इधर से आ जाते। नहीं वो तो हो रहा दिखते रहे तो। हो गया। अब बोलो। अंदर मामा है। अच्छा हम कितना ना खाए ये दो खाऊंगा भी। हाँ फिर देर में क्या आते हैं वही अभी जाते हुए तो खींच। क्यों चले गए जब भी ना खाए मोबाइल दिया था मैं तो। हाँ सुबह ले गया था मैं तो। अरे यहाँ इनका देखो ये लो। आप हो गए हीरो की एंट्री है अब तो सली से इसी का बनेगा वीडियो ना सारा तो निपट गया आराम से आया इसलिए। अरे वाह। अरे संगे सामने से हटो भाई। जी हाँ। ये कौन आ गया बीच में? मेरी राखी का ये ना खाए अंकित वो बनाने वाला तू ले लेना। तूने बंदी भी? आप कौन? इधर देखिए। अच्छा चलिए। बुलाना मिला कुछ खाने को? परोपकारी है परोपकारी। क्या हो गया? जिसमें चोट लगी थी पूजा के, उसने लड़के ने कहा तो दुपट्टे पुट्टे से कर ली पहिए में ना जावे। तो इतना अपना देख खाली ना तू रख ले। और उसके दिमाग में लगी दूसरे का अपना आ गया तुझे। और मांग दिए क्या आज तक मुंह तो दिखा दो थोड़ा। आज तक दिखा दो आज तक के साथ मेरे साथ मुझे भी दिखाना अपना मुंह। तुम्हारा तो बस रहने दो, बस बहुत आ चुका हो, सबका ही आ गया हो। वो ये तो खड़े खड़े खा रहा है, बैठ कर खाओ। भागे फिर रहा है, कभी अंदर कभी बाहर अरे बैठने की थोड़ी बनती है। एक मेंबर तो रह गए। हमारी वीडियो भी बननी चाहिए ना, वीडियो आटा रख दिया। हाँ आपकी एंट्री हो गई। कैमरा नहीं, मैं वो आटा मत। बस सबकी एंट्री हो गई अब। बहुत हो गया था ना बस फुआ रह गई अब बुआ की एंट्री रहे। वो जब आएगी ना वो भैया के साथ एक मेरा फोटो। पूजा का भी आपने कुछ खाया कि नहीं खाया? इसको तो किसी ने जगह दी ही नहीं। सबसे छोटा बच्चा उसको नहीं। हो गया बस, अब फोटो हो गया बस। एक भैया के साथ है। अम्मा इधर आ जाओ बस मेरा तो खिंच गया। कोई बात अम्मा नहीं एक हमारे साथ फोटो मेरे थोड़ा पीछे हो गई, तुम तो आगे को आ रहे हो मेरे पास। जब वापस से हो गई कैमरा ऐसा नहीं है वो हो गया बस, अब स्माइल मत दो, स्माइल बंद कर दो बस, हो गया। ठीक है अब इसको बंद ये करो कैसा है भगवान ने कर दो इसको। इसको माफ कर दो